नमस्कार। देchu चैनल पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों तक कैसा रहेगा राजस्थान क्षेत्र का मौसम। तो लगभग देखा जाए तो राजस्थान का क्षेत्र में मौसम में लगभग शुष्क रहने की संभावना, लेकिन आज काफ़ी जगहों पर देखा जाए तो हल्की से मध्यम दर्जे की काफ़ी जिलों में बारिश देखने को मिलेगी। लेकिन ज़्यादातर क्षेत्रों में देखा जाए मौसम शुष्क रहेगा। तापमान लगभग 40 से 45 डिग्री के आसपास बना रहे। लेकिन पश्चिमी क्षेत्रों में देखा जाए दक्षिण पश्चिम धूल भरी आज से काफ़ी रफ्तार पकड़ने की संभावना है। और 31 मई के आसपास में देखा जाए दक्षिण पश्चिम मानसून ने लगभग केरल में दस्तक देने की संभावना रहेगी। और 20 से 25 जून के बीच में देखा जाए तो मानसून है जो कि राजस्थान के बॉर्डर में प्रवेश होने की संभावना बन रही है। तो सबसे पहले राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र की बात कर लेते हैं। अगले 24 घंटों तक कैसा रहेगा राजस्थान क्षेत्र का मौसम। तो यहाँ पर देखा जाए जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जलौर, सिरोही के क्षेत्रों में देखा जाए लगभग अगले 24 घंटों का मौसम साफ और शुष्क रहेगा। किसी भी प्रकार की बारिश की गतिविधियाँ इन जिलों में नहीं है। लेकिन इन क्षेत्रों में देखा जाए दक्षिण पश्चिम धूल भरी आंधी चलने की संभावना है। लेकिन कल से देखा जाए इन क्षेत्रों में दक्षिण पश्चिम धूल भरी आंधी की रफ्तार पकड़ने की संभावना है। लेकिन आज देखा जाए लगभग 40 से 45 किलोमीटर की रफ्तार से तेज हवाएं चलेगी। तापमान लगभग देखा जाए 40 डिग्री के ऊपर बना रहेगा। उमस का माहौल ज़्यादा रहेगा और गर्म हवाएं काफ़ी ज़्यादा चलने की संभावना रहेगी। लेकिन इन क्षेत्रों में देखा जाए लगभग 1 जून के बाद में लगभग 2-3 जून के आसपास देखा जाए तो जोधपुर है, बाड़मेर, जैसलमेर के क्षेत्र में कहीं कहीं मेघ गिरने के साथ हल्की बारिश होने की संभावना बन रही है। उसके बाद बात करते हैं दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों की। दक्षिण पूर्वी क्षेत्रों में देखा जाए ज़्यादातर क्षेत्रों में अगले 24 घंटों तक का मौसम लगभग साफ और शुष्क रहने की संभावना है। लेकिन बादल की आवाज़ें काफ़ी जगहों पर देखने को मिल सकती है। यहाँ पर देखा जाए बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ के क्षेत्रों में देखा ज़्यादातर क्षेत्रों में अगले 24 घंटों तक मौसम शुष्क रहेगा। तेज धूप खिली रहने की संभावना है। तापमान लगभग देखा जाए 43 डिग्री के आसपास इन क्षेत्रों में तापमान बना रहेगा। लेकिन इन क्षेत्रों में देखा जाए दक्षिण पश्चिम धूल भरी का आंधी का प्रभाव इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगा। लेकिन 1 जून के बाद देखा जाए तो इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर धूल भरी आंधी की गतिविधियाँ काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगी। लेकिन पश्चिमी क्षेत्रों दायरे देखा इन जिलों में इतनी अंदर नहीं चलेगा। लेकिन पश्चिमी क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर तेज अंदर चलने की संभावना रहेगी। यहाँ पर देखा जाए ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम लगभग शुष्क रहेगा। लेकिन कहीं कहीं एक दो जगह पर कुछ क्षेत्रों में बूंदाबांदी हो सकती है। जो चित्तौड़गढ़ है, कोटा, बूंदी के आसपास क्षेत्र हैं, बारा के आसपास है, झालावाड़ के आसपास क्षेत्रों में देखा दोपहर के बाद में काफ़ी जगहों पर बादलों की आवाजाही बढ़ने की संभावना रहेगी। उसके बाद बात करते हैं उत्तर पूर्वी क्षेत्रों की। उत्तर पूर्वी क्षेत्रों में देखा जाए ज़्यादातर क्षेत्रों में लगभग मौसम साफ रहेगा। लेकिन काफ़ी जगहों पर हल्की सी मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी जगहों पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखा जाए अजमेर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, अलवर, दौसा, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, नागौर के क्षेत्रों में देखा जाए चूरू है। इन सभी क्षेत्रों में देखा जाए लगभग मौसम साफ रहेगा, शुष्क रहेगा। लेकिन कब अगले 24 घंटों तक देखा जाए काफ़ी जगहों पर घने बादलों की आवाजाही बढ़ेगी और काफ़ी जगहों पर हल्की सी मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी जिलों में देखने मिलेगी। जैसे कुछ नागौर के क्षेत्र हैं, जयपुर हैं, सीकर हैं, झुंझुनू हैं, चूरू हैं और कुछ अलवर, दौसा के क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों में देखा जाए काफ़ी जगहों पर अगले 24 घंटों में हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी जगहों पर देखने को मिलेगी। जयपुर के ज़्यादातर जो पूर्वी क्षेत्र आते हैं, झुंझुनू हैं, सीकर हैं, नागौर के पूर्वी क्षेत्र आते हैं जो जयपुर से सटे हुए क्षेत्र हैं, सीकर से सटे हुए क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों में देखा जाए अगले 24 घंटों में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगी। और झुंझुनू के क्षेत्रों में देखा जाए तो काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ अगले 24 घंटों में काफ़ी जगहों पर देखने मिलेगा। दोपहर के बाद देखा इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर घने बादल की आवाजाही बढ़ेगी और काफ़ी जगहों पर मेघ गिरने के साथ हल्की बारिश होने की संभावना रहेगी। ज़्यादातर क्षेत्रों में देखा जाए तो खंड बारिश है, चित्राई बारिश है, कहीं कहीं एक दो जगहों पर मेघ गिरने की हल्की बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। उसके बाद बात करते हैं उत्तर पश्चिम क्षेत्रों की। उत्तर पश्चिम क्षेत्र में देखा जाए आज से काफ़ी जगहों पर घने बादल की आवाजाही बढ़ेगी और काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखा जाए तो गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, चूरू, कुछ नागौर के क्षेत्र में आज दोपहर के बाद काफ़ी जगहों पर घने बादल की आवाजाही बढ़ेगी और काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की होने की संभावना, खंड बारिश है ज़्यादातर क्षेत्रों में। लेकिन काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी अगले 24 घंटों में। बीकानेर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ देखने मिलेगी। चूरू है, झुंझुनू है, सीकर है, नागौर के क्षेत्र में देखा जाए कल के दायरे आज बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी कमज़ोर रहेगी। लेकिन एक दो जगहों पर देखा जाए नागौर के क्षेत्र में कहीं कहीं हल्की मेघ गिरने के साथ बारिश होने की संभावना रहेगी।
लेकिन इन क्षेत्रों में देखा जाए 1 जून से काफ़ी जगहों पर बारिश की गतिविधियाँ काफ़ी बढ़ेगी। लगभग देखा जाए तो कुछ क्षेत्रों में काफ़ी लंबे दायरे में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं, जो शुरू हैं, चिक्कर हैं, झुंझुनू हैं, कुछ बीकानेर के क्षेत्र हैं, गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर 1 जून से लगाकर लगभग 5 जून तक देखा जाए इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर हल्की बारिश हर दिन बारिश की गतिविधियाँ देख लगभग रोक करके हर क्षेत्र में बारिश की गतिविधियाँ 1 जून से लगाकर 4-5 जून तक देखा जाए इन क्षेत्रों में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश की गतिविधियाँ देखने मिलेगी। लेकिन 4-5 जून के आसपास देखा जाए जैसलमेर है, जोधपुर है, बाड़मेर के क्षेत्र में काफ़ी जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना रहेगी। तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें, एक बार लाइक तो कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आज के मौसम समाचार इतना।